सर्दी खांसी में क्या नहीं खाना चाहिए? तो देखिए, सर्दी खांसी में बहुत सारी चीज़ें नहीं खाना चाहिए, जैसे डेयरी उत्पाद में आइसक्रीम, पनीर जैसी चीज़ों से हमें खाने से बचना चाहिए। उसके बाद कैफीन और अल्कोहल नहीं पीना चाहिए सर्दी खांसी में, क्योंकि इससे बॉडी में डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम हो सकती है। डीप फ्राइड फूड्स भी हमें सर्दी खांसी में खाने से बचना चाहिए, क्योंकि इससे खांसी के जो लक्षण हैं वह खांसी के लक्षण और खराब हो सकते हैं। उसके बाद मीठा प्रोडक्ट्स, चीनी खाने से हमें बचना चाहिए सर्दी खांसी में, क्योंकि चीनी खाने या ज़्यादा मीठा खाने से क्या होगा कि सर्दी और खांसी के जो लक्षण है वह और भी बदतर हो सकता है। तो इसके अलावा आपको कार्बोनेटेड ड्रिंक, हिस्टामाइन युक्त खाद्य पदार्थ, हिस्टामाइन युक्त सब्जियाँ, उसके बाद स्टार्च वाली सब्जियाँ, यह सब हमें सर्दी खांसी में खाने से बचना चाहिए।